एक गरीब दादी के पास बहुत सारी मुर्गियां रहती थीं। वे बहुत सारे अंडे भी देती थीं, लेकिन एक दिन मुर्गियां अंडे देना बंद कर देती हैं। तो दादी को बहुत गुस्सा आ जाता है और मुर्गियों को डंडे मारकर भगा देती है। मुर्गियां रोते रोते जाने लगती हैं। तभी एक मुर्गी चक्कर खाकर नीचे गिर जाती है। तभी एक तोता मुर्गी के पास आता है और उसे घर ले जाता है। मुर्गी सारी बात बताती है। फिर दयालु तोता मुर्गी को अंडे वाली दवाई पिला देता है। फिर मुर्गी बहुत सारे अंडे देती है और रोने लगती है। लाइक, सब्सक्राइब नहीं किया?